गुड इवनिंग। आज हम क्लास थर्ड का चैप्टर नंबर 4 साइंस की बर्ड्स उसका डायग्राम के बारे में कैसे लेबल करते हैं और उनके क्या क्या कार्य होते हैं वो आज हम सब पढ़ेंगे। तो ये आपको एक बर्ड की पिक्चर दिखाई दे रही होगी। इसके मैंने अलग अलग पार्ट किए हैं, जैसे विंग्स हो गए हैं, ये फ्लाइट फेदर्स, टेल, क्लॉज, एब्डोमेन, नेक, ये उसकी बीक हो गई और ये आई। अब हम इसका वन बाय वन कर कर और उसको रीड करेंगे और उसको समझेंगे। क्लॉज मीन्स पंजे। अब पंजों का क्या कार्य होता है? टू होल्ड ऑन टू थिंग्स एंड एज प्रोटेक्शन फॉर देयर टोज। टोज मीन्स क्या होते हैं? पैर की उंगलियां। तो टू होल्ड, होल्ड मीन्स पकड़ना। टू होल्ड ऑन टू थिंग्स, चीज़ों को पकड़ते हैं, एंड एज प्रोटेक्शन फॉर देयर टोज, और अपने पैरों की उंगलियों को प्रोटेक्शन देते हैं, सुरक्षित रखते हैं। नेक्स्ट आपका है बीक। बीक मतलब चोंच। गैदरिंग एंड ईटिंग फूड। चोंच के द्वारा क्या कार्य करते हैं पक्षी? जो बर्ड होते हैं वो गैदरिंग इकट्ठा करते हैं, एंड ईटिंग फूड, और अपना खाना खाते हैं। थर्ड जो पॉइंट है वो है नेक। नेक मीन्स गर्दन होता है। एक्ट एज ए सरोगेट फोर लिम्ब एंड अलाउज बर्ड्स टू मैनिपुलेट देयर सराउंडिंग्स डिस्पाइट द लैक ऑफ ए ग्रास्पिंग कैपेबल हैंड। फोर है एब्डोमिन। एब्डोमिन्स होता है पेट। एड इन द डाइजेशन ऑफ फूड, सहायता करते हैं, क्या करते हैं? फूड को डाइजेशन करने में। पेट हमारी क्या करता है? जो खाना हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने में पेट मदद करता है। तो ऐसे ही सेम पक्षियों का भी जो पेट होता है वो फूड को डाइजेशन पचाने में सहायक होता है। उसके बाद नेक्स्ट है आई। आई मीन्स होता है आँख। इंस्टेंटेनियस शिफ्ट्स ऑन फोकस। आई का क्या कार्य होता है कि इन तत्कालिक जल्दी से शीघ्रता से क्या हो रहा है उसके चारों तरफ देखना, वो सब क्या फोकस में रहता है? आई का कार्य होता है। वो देखता है पक्षी कि तुरंत तत्काल में क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। क्योंकि आपने देखा होगा पक्षी कितने अटेंटिव होते हैं, थोड़ी सी आवाज़ करने पर भी वो अपनी आई को ध्यान में रखते हुए और देख लेते हैं कि क्या हो रहा है। नेक्स्ट आपका है विंग। विंग मीन्स पंख होता है। गिव द बर्ड्स द कैपेबिलिटी टू फ्लाई क्रिएटिंग लिफ्ट। पंख क्या करते हैं? गिव द बर्ड्स द एबिलिटी, वो योग्यता देते हैं टू फ्लाई, क्या करने की? उड़ने की, और क्रिएटिंग लिफ्ट, और लिफ्ट देने के लिए कि दाएं बाएं कैसे होना है आपको, तो वो विंग्स हेल्प करते हैं। फ्लाइट फेदर्स मीन्स उड़ान पंख। टू एड इन द जनरेशन ऑफ बोथ थ्रस्ट एंड लिफ्ट देयर बाय इनेबलिंग फ्लाइट। टू एड, फ्लाइट फेदर्स क्या होते हैं? उड़ान पंख, जिसके द्वारा पक्षी क्या करते हैं? उड़ने में कैपेबल होते हैं। उड़ने, उनकी वजह से ही वो अपनी फ्लाइट भरते हैं, ऊपर उड़ना सीखते हैं। टेल। टेल मीन्स पूंछ होता है। अलाउज बर्ड्स टू हैव द विंग्स नीडेड फॉर एफिशिएंट क्रूजिंग एंड हाई स्पीड फ्लाइट। टेल पूंछ अलाउज बर्ड्स टू हैव द विंग्स, क्या बर्ड्स को क्या करती है? टू हैव द विंग्स नीडेड फॉर एफिशिएंट क्रूजिंग एंड हाई स्पीड फ्लाइट। अब मैं आपको इनसे रिलेटेड कुछ आपको हिंदी मीनिंग भी बताऊंगी, ताकि आपको जो ये समझाया गया है और अच्छे से समझ में आ जाए। जैसे टोज मीन्स क्या होता है? पैरों की उंगलियां। ग्रास्पिंग पकड़ने में। डिस्पाइट मीन्स इसके बावजूद। मैनिपुलेट चालाकी से काम निकालना। एड मीन्स सहायता, और डाइजेशन पचाना। इंस्टेंटली तात्कालिक। थ्रस्ट
जोर से, एफिशिएंट कुशल, क्रूसिंग मंडरा। आई होप आप सबको ये मेरे वर्ड मीनिंग और डायग्राम एंड उसको लेबल करना आपको समझ में आ गया होगा। यदि इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू वेरी मच।